हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। और आज के इस वीडियो पे मैं आपको दिखाऊंगा कि मैं कौन सा ऐप्स यूज़ करता हूँ अपने बैकग्राउंड रिमूव करने के लिए। और आखिर में आपको ये भी दिखाऊंगा कि मैं कौन सा ऐप्स इस्तेमाल करता हूँ अपने थंबनेल के लिए। सिंपल सा ऐप है, आपको बैकग्राउंड इरेजर सर्च करके आपको इसे डाउनलोड कर लेना है। और डाउनलोड हो जाने के बाद आपको इसे ओपन करना है। ओपन करके आपको लोड ऐप फोटो पे आपको क्लिक करना है। क्लिक हो जाने के बाद आपको अपना इमेज आपको सिलेक्ट कर लेना है इसमें से। इसके बाद आपको इसे क्रॉप कर लेना है आपके ज़रूरत के हिसाब से, क्योंकि आपको एडिटिंग के बीच अच्छा जूम इन क्वालिटी का ज़रूरत पड़ सकता है। लेकिन वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपको मैं कुछ फंक्शंस एंड यूजर्स के बारे बता दूँ। सबसे पहले आपको मैनुअल पे आना है और उस रेड डॉट पे टच करके आपको ड्रैग करना है इमेज के किसी जगह को अगर आपको रिमूव करना हो तो। और अगर आपको व्हाइट कलर से प्रॉब्लम हो तो आप नीचे लेफ्ट साइड बीजी कलर पे क्लिक करके इस तरह से कलर चेंज कर सकते हैं। और नीचे राइट साइड पे अंडू रीडू का ऑप्शन और ऊपर कस्टम ऑप्शन से आप अपना ड्रैगिंग डॉट का डिस्टेंस एडजस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे आप अपना बैकग्राउंड तीन तरीक़ों से रिमूव कर सकते हैं। सबसे पहला तरीका है, आप नीचे ऑटो पे क्लिक करके अपना बैकग्राउंड इस तरह से रिमूव करना है। लेकिन यहाँ पे आपका बैकग्राउंड की जो इमेज है प्लेन एक कलर का होना है, या फिर आपका इमेज और बैकग्राउंड इमेज कलर एक दूसरे से अलग होना है, नहीं तो आपका इमेज कुछ इस तरीके से बन सकता है। लेकिन कोई नहीं, आपको नीचे राइट साइड पे अंडू का ऑप्शन भी मिल जाता है। अंडू कर लेने के बाद आपको आना है नीचे मैजिक के ऑप्शन पे, और आप इसे भी यूज़ कर सकते हैं। और मुझे पता है कि आप मुझसे भी ज़्यादा बेहतर कर लेंगे। लेकिन उससे पहले आपको मैं और दो तरीका बताऊँगा जिससे आप और बेहतर वर्क कर सकेंगे। तो आपको रिपेयर ऑप्शन पे जाके अपना ब्रश के साइज़ अपने हिसाब से इंक्रीज या डिक्रीज करके जूम कर लेना है। और फिर आपको मैनुअल पे जाके कुछ इस तरह से दोबारा फिल कर लेना है। अब ये सब हो जाने के बाद आपको डन करना है और नीचे स्मूथ लेवल से अपना इमेज फाइनल करके आपको सेव कर लेना है। सो वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है, सो अगले वीडियो पे मैं जरूर डालूंगा अपने थंबनेल में कैसे बनाता हूँ। सो तब तक टेक केयर एंड गुड बाय।